वेलकम टू माय फ्रेंड्स सनलाइट। आज हम देखते हैं सेटअप बॉक्स पे बेकार और कुछ साउंड की कहाँ से आ रहा है, तो हम इसके लिए चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं सेटअप बॉक्स पे ये साउंड क्यों और कहाँ से आ रहा है और इसको कैसे ठीक किया जा सकता है। तो इसके लिए अब हम करते हैं इसका पहले नॉट बॉल को खोलने का काम। तो चलिए दोस्तों, इसको खोल लिया। अब हम यहाँ पे करेंगे इसका चेक। तो हमने लगा लिया लाइट पे, तो अब हम यहाँ देख रहे हैं कोई तार सा कनेक्शन पे लूज तो नहीं है। तो इसके लिए जब हम यहाँ पहुँचे तो देखो साउंड हो गया बंद। ध्यान से सुनना। चलो, इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। इसके लिए आपको चाहिए ग्लू गन, जो कि आसानी से आपको मिल सकता है। तो उसको वहाँ पे लगा दीजिए, क्योंकि वो वहाँ पे कनेक्शन पे थोड़ा लूज था। तो ये वहाँ लगा देने से हो जाएगा आपका काम। तो ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब मत भूलिए। साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन को। यह हो गया टेस्ट कंप्लीट और रेडी। चलो।